Hello students, in this video lesson we will study about heating effect of electric current and also about electric power. So when an electric current is passed through a high resistance wire, the resistance wire becomes very hot and produces heat. This is called the heating effect of current or heating effect of electrical energy. So there is a transformation of electrical energy into heat energy during the heating effect of current. Now consider a current I flowing through a resistor of resistance R. Let the potential difference across it be V. Let T be the time during which a charge Q flows across the resistance, and the work done in moving the charge Q through the potential difference V is V into Q. ये आपका एक equation यहाँ से बनेगा, W is equals to Q into V. ठीक है, क्या इक्वेशन बना? W is equals to work done is equals to charge into potential difference Q into V. अभी आपको पता है I is equals to क्या होता है? Q divided by T होता है. ठीक है, तो I is equals to Q divided by T, therefore Q is equals to I into T. Q is equals to क्या आ जाएगा? I means electric current into T means time. अभी यहां इस वैल्यू को हम क्या करेंगे, हमारा इस इक्वेशन में रखेंगे, साथ ही साथ में जो V है वो क्या होता है, आई आर के बराबर होता है, तो उस वैल्यू को भी यहाँ पर रखेंगे. ठीक है, तो हमें क्या इक्वेशन मिलेगा, हमें मिलेगा W इज इक्वल्स टू आई स्क्वायर इंटू आर इंटू टी. Assuming that all the electrical work done or the electrical energy consumed is converted into heat energy, then we can write heat produced in place of work done. Therefore, H is equals to I square into R into T. This is known as Joule's law of heating. इसको हम क्या बोलते हैं? जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग भी कहते हैं. एंड अकॉर्डिंग टू जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग गिवन बाय द फॉर्मूला एच इज इक्वल टू आई स्क्वायर इनटू आर इनटू टी, इट इज क्लियर दैट द हीट प्रोड्यूस इन वायर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ करेंट, मीन्स एच इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई स्क्वायर, इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर ऑफ द करेंट, and it is directly proportional to the resistance R. Okay, and it is directly proportional to the time for which current is passed. Now some practical applications of heating effect of electric current. Okay, the electric iron, electric toaster, electric oven, electric heater, and all the heating, electrical heating appliances, they contain coils of high resistance wire made of nichrome alloy, and when these appliances are connected to power supply, then a large amount of heat is produced in the heating coils because they have very high resistance, but a negligible heat is produced in the connecting wires of copper. Now the temperature of heating element of an electrical heating device when it becomes red hot glows is about 900 degree Celsius. तो आप देख रहे हैं, आप इलेक्ट्रिक आयरन और ये इलेक्ट्रिक हीटर है, ठीक है, इनमें जो कॉयल होता है वो हाई रेजिस्टेंस वायर का होता है, जब करंट फ्लो करता है तो वो जो करंट है वो हीट और लाइट के फॉर्म में आपको विजिबल होता है. और यहाँ पर बताते हैं कि अगर ये जो हीटिंग एलिमेंट है वो
रेड हॉट हो जाता है और ग्लो करता है, तब उसका जो टेम्परेचर है वो 900 डिग्री सेल्सियस के अबाउट होता है। इसी तरीके से द हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट इज यूटिलाइज इन इलेक्ट्रिक बल्ब्स फॉर प्रोड्यूसिंग लाइट। ओके, सो इलेक्ट्रिक बल्ब का जो फिलामेंट होता है वो बहुत ही थिन हाई रेजिस्टेंस टंगस्टन का बना होता है, टंगस्टन फिलामेंट होता है, ठीक है, और ये वाइट हॉट हो जाता है और लाइट को इमिट करने लग जाता है। ठीक है, यहाँ पर ये नोट करने वाली बात है कि टंगस्टन मेटल जो है ये फिलामेंट बनाने के लिए यूज किया जाता है क्योंकि उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो बहुत ही ज्यादा होता है। कितना मेल्टिंग पॉइंट होता है? 3380 डिग्री सेल्सियस, मीन्स 3380 डिग्री सेल्सियस, जो कि बहुत ज्यादा है। तो ड्यू टू इट्स वेरी हाई मेल्टिंग पॉइंट टंगस्टन फिलामेंट कैन बी केप्ट वाइट हॉट विदाउट मेल्टिंग अवे। ठीक है, और इसके कुछ और भी रीजंस हैं टंगस्टन को क्यों फिलामेंट के लिए यूज किया जाता है, तो उसमें हाई फ्लेक्सिबिलिटी, लो रेट ऑफ इवेपोरेशन एट हाई टेम्परेचर। ठीक है, अब ये जो इलेक्ट्रिक बल्ब है इसके अंदर हम क्या फिल करते हैं? इसके अंदर हम अनरिएक्टिव गैसेस जैसे कि आर्गन, नाइट्रोजन या फिर दोनों का मिक्सचर फिल कर देते हैं। तो ये जो है वो क्या करते हैं, फिलामेंट के लाइफ को बढ़ाते हैं। ठीक है, क्योंकि ये रिएक्ट नहीं करते फिलामेंट से, हॉट फिलामेंट से रिएक्ट नहीं करते। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है इलेक्ट्रिकल हीटिंग अप्लायंस फ्यूज। ये एक्चुअली इट इज ए इलेक्ट्रिकल सेफ्टी डिवाइस। ठीक है, इट इज placed in series with the device, it is made of a wire of a metal or alloy of low melting point. Usually जो fuse wire होता है वो short length का wire है। ठीक है, उसमें वो thin tin plated copper wire होता है जिसका melting point भी कम होता है। ठीक है, high resistance होता है और जब current household circuit में एक definite amount से ज़्यादा हो जाता है तो ये फ्यूज वायर जो है वो मेल्ट हो जाता है, मेल्ट होकर ये सर्किट को ब्रेक कर देता है, देयरफॉर प्रिवेंट द फायर इन हाउस ड्यू टू ओवर हीटिंग ऑफ वायरिंग एंड ऑल्सो प्रिवेंट डैमेज ऑफ अदर वेरियस इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज इन द हाउस। एंड द फ्यूजेस यूज फॉर डोमेस्टिक पर्पसेज आर रेटेड 1 एम्पेयर, 2 एम्पेयर, 3 एम्पेयर, 5 एम्पेयर, 10 एम्पेयर एटसेट्रा। नाउ इलेक्ट्रिक पावर, इलेक्ट्रिक पावर क्या है? द रेट एट विच इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज प्रोड्यूस्ड और कंज्यूम्ड इन एन इलेक्ट्रिक सर्किट। ठीक है, तो पावर का हम फॉर्मूला क्या लिख सकते हैं? पावर इज इक्वल्स टू डब्ल्यू अपॉन टी, पी इज इक्वल्स टू डब्ल्यू बाई टी। ओके, इलेक्ट्रिकल वर्क डन पर यूनिट टाइम। अभी पावर के और भी फॉर्मूलेज आप लिख सकते हैं, पावर इज ऑल्सो इक्वल टू, यहां पर आप वैल्यूज पुट करेंगे, डब्ल्यू को हम क्या लिख सकते हैं, डब्ल्यू इज इक्वल टू वी इंटू आई इंटू टी, तो पी इज इक्वल टू हो जाएगा वी आई टी डिवाइडेड बाई टी, टी से टी कैंसिल, तो पी इक्वल टू वी आई आ गया है। और I इक्वल्स टू क्या होता है, I इज इक्वल्स टू होता है वी वाई आर। ठीक है, तो वी स्क्वायर अपॉन आर भी आ जाएगा, और अगर वी आर की जगह आप वी बाई आई लिख देते हैं तो ये I स्क्वायर बाई आर भी आ जाएगा। ये थ्री फॉर्मूलेज मिल जाएंगे आपको, एक तो P इक्वल्स टू डब्ल्यू बाई टी मिल गया, फिर मिल गया आपको P इज इक्वल्स टू V इंटू आई। ठीक है, फिर है आपके पास में P इज इक्वल्स टू आई स्क्वायर इंटू आर। ठीक है, आई स्क्वायर इंटू आर, और P इज इक्वल्स टू है V स्क्वायर डिवाइडेड बाय R। ये फॉर्मूलेज हैं आपके पास में पावर को कैलकुलेट करने के लिए, जैसे भी कंडीशन गिवन होगी उसी के अकॉर्डिंग हम फॉर्मूला यूज कर लेंगे। ऐसा यूनिट क्या है पावर का? ऐसा यूनिट है वॉट, एंड 1 वॉट ऑफ पावर इज कंज्यूम्ड व्हेन 1 एम्पियर ऑफ इलेक्ट्रिक करंट फ्लोज एट अ पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ 1।
Now, commercial unit of electric power. 1 watt hour is the energy consumed when 1 watt of power is used for 1 hour. Electrical energy consumed, कोई भी electrical appliance कितना energy consume कर रहा है, ये find करने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि वो appliance का power कितना है और उसको कितने time interval के लिए आपने operate किया था. तो power जो है वो जब आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम फाइंड करेंगे तो वहां पर पावर किलो वाट में होना चाहिए और टाइम जो है आवर्स में होना चाहिए. तो 1 kWh इज इक्वल टू 1 यूनिट. हम लोगों का जो इलेक्ट्रिसिटी बिल आता है घरों में या अगर आप कॉमर्शियल पर्पज से यूज कर रहे हैं तो उसमें भी, तो 1 यूनिट का मतलब क्या होता है कि 1 kWh है. सपोज दैट आपने 100 यूनिट यूज किया उस मंथ में, कंज्यूम किया, तो 100 यूनिट्स का मतलब क्या है, 100 kWh एनर्जी यूज हुआ. ठीक है, तो अब किलोवाट आवर को जूल में कैसे चेंज करेंगे, तो किलोवाट के लिए 1000 वाट हो गया, ठीक है, और 1 आवर के लिए 3600 सेकेंड हो गया. सिंपल है, वाट सेकेंड आ गया और वाट सेकेंड क्या होता है, जूल होता है. ठीक है, अब यहाँ पर हम ये कुछ वीडियो ट्यूटोरियल्स के थ्रू देखेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाते हैं इस पावर कॉन्सेप्ट से रिलेटेड. व्हाट डू यू सी ऑन योर स्क्रीन्स? टू बल्ब्स, वन इज 40 वॉट एंड द अदर इज 60 वॉट्स. नाउ व्हाट इज द इक्वेशन फॉर पावर? पी इक्वल्स वी स्क्वायर बाय आर. I'm sure you guys know that already. Now, what is V? Well, V is the potential difference across the circuit. Let's look at the 40 watt bulb first. Formula doesn't change. P equals V square by R. Fine. Here, R is the resistance of the 40 watt bulb. So, P, the power is 40. So, 40 equals V square by R. Now look at the 60 watt bulb. Power P is 60 equals V square, the voltage remains the same, by R. Here R is the resistance of the 60 watt bulb. Now let's do some juggling with the equation. There you go. So R 40 is V square by 40 and R 60 is, that's no Greek, V squared by 60. And which one is greater? Of course, V square by 40 is greater than V square by 60. So, the resistance of the 40 watt lamp is higher than the resistance of the 60 watt lamp. ये सेकेंड वीडियो ट्यूटोरियल है और यहाँ पर भी आप देखेंगे कि किस टाइप का क्वेश्चन आता है इलेक्ट्रिक पावर से रिलेटेड. वी हैव टू लैंप्स, वन इज 60 वॉट, द अदर इज 40 वॉट एंड वी हैव अ 220 वोल्ट बैटरी. नाउ वी नीड टू कनेक्ट दीज लैंप्स इन पैरेलल इन द सर्किट. हाउ डू वी डू दैट? वेल, पैरेलल दैट मींस दे हैव टू बी इन टू डिफरेंट ब्रांचेस. सो लेट्स कंप्लीट आवर सर्किट. देयर यू गो. Now, we need to calculate the current drawn from the electric supply. What do we know? The power, 60 watt and 40 watt. Formula time, power P equals V into I. And without much of an effort, I can rewrite it as I equals P by V. Great. Now, look at the 60 watt bulb. What is the current passing through the 60 watt bulb? I is P by V. So 60 by 220 in parallel. So the voltage remains the same, right? So 60 by 220, little bit of maths, 3 by 11 amperes. Now look at the 40 watt bulb. Exactly the same process. And the current is power by voltage, 40 by 220. Or 2 by 11 amperes. Now, what is the total current now? Simple addition. 3 by 11 plus 2 by 11, 5 by 11.
solve it further. 0.45 amperes approximately. Well, our task does not stop here. There is one more part to the question. And believe me, that is the simplest part. Calculate the total energy consumed by the two lamps in 1 hour. Formula for energy? Need my help? There it is. P into T. Power into time. Power? 40 watts and 60 watts. 40 plus 60. Into time? 1 hour. Simple multiplication? 100 watt hours or 0.1 kilowatt hours. And that completes our third part.